हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल टेक्नोलॉजी बाइक व्लॉग। मेरा नाम है इम्तियाज। होप करता हूँ सारे भाई बढ़िया होंगे, मैं भी बहुत बढ़िया हूँ। वीडियो कर दो लाइक और चैनल को कर दो सब्सक्राइब। आज मेरे पास हीरो की पैशन प्रो बाइक है। कस्टमर का कहना है इंजन से बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, तो इंजन का जो साउंड है, साउंड मैं आप लोगों को सुनाऊंगा। इसका पहले साउंड सुन लेते हैं और उसके बाद इसमें करना क्या पड़ेगा वो बताते हैं। तो सबसे पहले आप लोग इसका जो है साउंड सुनो। मैं स्टार्ट करता हूँ, बाइक का सेल्फ मारता हूँ और इसे स्टार्ट करके साउंड सुनाता हूँ आप लोगों को। आप लोग पहले साउंड सुनो। तो आप लोगों ने साउंड सुन लिया होगा, साउंड बहुत ज़्यादा इंजन से आ रहा है। अब इस साउंड को हमको बंद करना है। तो बंद कैसे करना है? सबसे पहले क्या इसमें चेक करना है? टाइमिंग चैन। तो सबसे पहले टाइमिंग चैन इसकी चेक कर लेते हैं। जो टाइमिंग का कवर लगा हुआ, टाइमिंग का कवर, ये कवर को निकालते हैं बाहर। उसके बाद इसकी जो टाइमिंग चैन है वो चेक करते हैं कितनी ज़्यादा लूज है। तो इसका मैंने अभी कवर खोल दिया। उस साइड से खुलता है, प्लग के साइड से। प्लग के ऊपर एक 10 नंबर का बोल्ट होता है, उसी से खुल जाता है। अब इसकी जो टाइमिंग चैन है, एक पतला स्क्रू ड्राइवर लेंगे और उससे टाइमिंग चैन को चेक करेंगे। तो चलो स्क्रू ड्राइवर एक ले लेते हैं ये। अब इसकी जो टाइमिंग चैन है कुछ इस तरीके से हम चेक कर लेते हैं। देखो अभी मालूम पड़ जाएगा कि इसी की आवाज़ है। ये देखो 100 और 100% में अगर कहूँ तो ये टाइमिंग चैन की ही आवाज़ है। इतनी ज़्यादा लूज है, इस वजह से टाइमिंग चैन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही है। और ये एक लूज, एक बहुत ज़्यादा लूज, मतलब एक लूज रहती है, एक बहुत ज़्यादा लूज है। तो इसकी बहुत ज़्यादा लूज है। अब मैं इसका जो कवर है, मैग्नेट कवर और जो स्पॉकेट कवर है, ये बाहर निकाल लेता हूँ। उसके बाद इसका मैग्नेट वगैरह खोलते हैं, बाहर निकालते हैं। तो अभी मैंने इसकी स्पॉकेट वाला कवर, ये मैग्नेट कवर निकाल दिया। अब इसका जो मैग्नेट है, मैग्नेट को बाहर खोलते हैं। मैग्नेट खोलने के लिए हमको 14 नंबर का पाना लगेगा और एक लगेगा, क्या बोलते हैं अपना, ये प्लग खोलने वाला रिंच जो होता है, ये वो लगेगा। तो पहले ये बोल्ट को लूज कर लेते हैं। इस पॉकेट वाले 14 नंबर का जो पाना है वो मैंने फंसाया मैग्नेट पे, और इस पॉकेट के जो 8 नंबर के 2 बोल्ट हैं उन्हें मैंने लूज कर लिया। लूज कर ले क्योंकि ये बाद में फिर प्रॉब्लम करेंगे खोलते टाइम पे, इस वजह से मैग्नेट फंसा हुआ है। बस पाना फंसाना, बोल्ट को लूज कर लेना है, जो मेन बोल्ट हैं। अभी मैंने बोल्ट लूज किया, एक पट्टी निकाला और ये लॉक, जो सेल्फ में लॉक लगा रहता है टाइमिंग चैन का, वो निकाल लेते हैं, ये लॉक। अब हम इसका मैग्नेट खोलते हैं, जो मैग्नेट का बोल्ट है उसे बाहर निकालते हैं। ये मैंने लगाया पाना और ये प्लग पाना देख लो, कुछ इस तरीके से यहाँ पे फंसाना है और बस चोट मारोगे बोल्ट खुल जाएगा। मैंने मैग्नेट पुलर फंसा के मैग्नेट को बाहर निकाल लिया है। तो मैग्नेट पुलर से ही निकालना, मैग्नेट ऐसे चोट मारोगे तो फिर मैग्नेट ख़राब हो सकता है। तो मैग्नेट पुलर मेरे पास है और इसके जो पैड हैं, देखो जो सेल्फ वाली चैन, इसके पैड पूरी तरीके से ख़राब हो गए हैं। तो पैड भी चेंज करेंगे। और इसकी जो चैन है, चैन तो सेल्फ वाली वो चल जाती है, उसमें इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता क्योंकि वो एक ही बार घूमती है जब हम सेल्फ मारते हैं जब। अभी मैंने मैग्नेट जो वन वे वगैरह कंप्लीट बाहर निकाल लिया है। अब प्लेट जो लगी हुई है, प्लेट को बाहर निकालना है, लेकिन उससे पहले हम खोल देंगे ऑयल। ऑयल चेक कर लेते हैं। चलो ऑयल वाला बोल्ट रहने देते हैं क्योंकि ऑयल कह रहे हैं भैया नहीं बदलना है। तो ऑयल बोल्ट हम वापस से टाइट कर देते हैं, नहीं बदलना है, हम वापस से लगा देते हैं, टाइट कर देते हैं बोल्ट को। और जो है बोल रहा है इंजन ऑयल अभी मैंने चेंज करा है, इस वजह से इंजन ऑयल मत चेंज करना, खाली जो आवाज़ है, साउंड है, उसका काम कर लो, वो काम ठीक हो जाए। इंजन का साउंड जो बहुत ज़्यादा आ रहा वो बंद हो जाए। अब मैं इसकी जो स्प्रिंग लगी होती, क्या बोलते हैं, पुश रॉड की स्प्रिंग, वो 14 नंबर के बोल्ट से खोल के पुश रॉड की स्प्रिंग को बाहर निकाल लेता हूँ। ये अब प्लेट को खोलते हैं, प्लेट को बाहर निकालते हैं। प्लेट में 2 स्क्रू हैं जो बीट से खुलते हैं, सादे पेचकस से खोलोगे नहीं खुलेंगे, बोल्ट स्क्रू खराब हो जाएंगे लेकिन खुलेंगे नहीं। तो इसका प्रॉपर बीट है मेरे पास, मैं बीट से इन दोनों स्क्रू को लूज कर लिया हूँ। अब मैं स्क्रू ड्राइवर से खोल लेता हूँ तो आराम से मैं, और उसके बाद प्लेट को प्लास से पकड़ के खींच लोगे, प्लेट बाहर आ जाएगी।
ने प्लेट को निकाल लिया, प्लास से पकड़ के बाहर निकाल लिया। अब इसके अंदर की हालत भाई साहब मैंने पहली बार देखी। ये देखो, ये जिसमें ये गियर फंसा होता है वही टूट गए। देखो ये पट्टी जो फंसी रहती है, पुश रॉड वाली जो पट्टी होती है जिसको टाइट करते हैं, ये पट्टी बीच से आधी हो गई है। यार इतना मतलब मैंने देखा, एक बार और किया था ऐसा, लेकिन ये दोबारा हुआ है कि इसकी जो पट्टी है, पट्टी ही टूट गई, पूरी पट्टी बाहर हो गई। अब ये तो गियर जो है गरारी तो खराब ही हो गई है। टाइमिंग चेन ज़्यादा लूज होने की वजह से ये पट्टी टूट गई। तो ये भी पट्टी और रोलर जो इसका रोलर भी बहुत ज़्यादा, देखो एक तरफ से तो एकदम ज़्यादा ही घस गया है और ये पट्टी टूट गई। चलो बाकी का जो है सारा सामान निकालते हैं, पुराना जो टाइमिंग चेन वगैरह इसकी निकाल के अलग रखते हैं और ये भी खोलना पड़ेगा हमको। तो इसकी टाइमिंग चेन निकालते हैं सारा बाहर। जो पट्टी बची है ये खोलना है मुझे, मैं ये खोल के बाहर निकाल लेता हूँ। इसके वजह से इंजन में साउंड और ज़्यादा आ रही थी क्योंकि ये काम ही नहीं कर रही थी। अभी मैंने इस पट्टी को लूज कर लिया 17 नंबर की गोटी से खोलना है। तो गोटी से आराम से खुल जाता है, पाना वगैरह इसमें बैठेगा ही नहीं। तो ये पट्टी निकल गई, इसी का सारा खेल था, इसके वजह से और ज़्यादा चैन लूज थी। चलो सारा सामान लेते हैं, इसमें क्या क्या नया चेंज हो रहा है वो आप लोगों को बताते हैं। तो ये पट्टी तो चलो ख़राब ही हो गई है, बाकी इसमें देखो ये सारा सामान जिसमें हम डाल रहे हैं वो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। एक ये जो बुश है, ये पुश रॉड का बुश है, रबर, ये 2 पैड हैं। जो प्लेट के पैड थे मैंने आप लोगों को दिखाया था, वो पैड बिल्कुल ख़राब हो गए थे। दोनों पैड इसमें नए पड़ रहे हैं, MRP आप लोग देखते जाना। अभी 2 पैड और इसकी जो है पैड निकाल देता हूँ। ये 2 जो सेल्फ वाली चैन उसके पैड हैं, इसका भी साउंड कुछ आ जाता है। ये पट्टी की मैं बात कर रहा था जो टूट गई थी, तो ये पट्टी वही लगती है स्प्लेंडर एचएफ डिलक्स में जो लगती है सेम है। बाकी ये टाइमिंग चैन का हाफ सेट है, हाफ सेट जो डायमंड की है, और डायमंड की चीज़ तो काफ़ी बढ़िया आती है, पॉकेट वगैरह मैं डालता हूँ, बहुत बढ़िया है। टाइमिंग चैन की हाफ किट है, इसमें मैं क्या क्या निकलता है वो आप लोगों को दिखाता हूँ। इसमें जो हमको आधा हाफ किट तो मानो तो फिर आधा सामान तो होना चाहिए। बाकी फाड़ते हैं पन्नी को। ये निकला बड़ा वाला रोलर, और इसमें क्या है, ये रही टाइमिंग चैन डायमंड की, ये रही रोलर, और इसमें ये छोटा रोलर जो उस पट्टी का था, ये एक स्प्रिंग निकली है, और इसमें पुश रॉड की रबर निकली है। तो इतना सामान निकला हुआ है हाफ किट में। अगर फुल किट ख़राब है तो फुल किट चेंज कराओ, अगर हाफ किट ख़राब है तो हाफ किट आप मिल जाती है मार्केट में, आप लोग ले सकते हो। ये सारा करते हैं फिटिंग, एक ही कंपनी का है, फिटिंग करते हैं फटाफट से। इसकी टाइमिंग वगैरह कैसे मिलाना है वो आप लोगों को बताते हैं, टाइमिंग चैन वगैरह लगाते हैं इसमें। अभी मैंने पट्टी लगा दी है 17 नंबर बोल्ट वाली। ये लूज इस तरीके से रहना चाहिए, टाइट नहीं रहना चाहिए। अगर टाइट है तो फिर आप लोग उसको देखो कहाँ पे प्रॉब्लम है। पट्टी हमेशा ऊपर नीचे होनी चाहिए बोल्ट फुल टाइट करने पे। ये रही टाइमिंग चैन लगाते हैं। टाइमिंग चैन को सिर्फ बिठाया है, फंसाया नहीं है गियर में। पहले रोलर फंसा लेते हैं, रोलर बिल्कुल आराम से ऐसे चला जाएगा। अगर हम इसको टाइमिंग चैन को गियर में बिठा देंगे तो फिर रोलर थोड़ा प्रॉब्लम करेगा। बोल्ट डाल के देख लेना, रोलर में दोनों तरफ से फ्री बोल्ट रहना चाहिए, ये भी घूमता है अंदर टाइमिंग चैन के साथ। अब इसको जब हम यहाँ से डालेंगे और ब्लॉक में ये आराम से देखो चला जाएगा, ये देखो बैठ गया। अब इसका बोल्ट लगा लेते हैं। जो छोटा वाला रोलर है ये इस पे बैठेगा, इसको थोड़ा सा ऊपर लेते हैं, यहाँ पे बिठा देते हैं। इसका जो मैग्नेट है सिर्फ फंसाते हैं, टाइमिंग मिलाते हैं क्रैंक की टाइमिंग मिला लेते हैं। उसके बाद इसकी स्पॉकेट जो है वो लगा लेते हैं। फिर मैं आप लोगों को टाइमिंग कैसे रखना है वो दिखाता हूँ। अब इसकी टाइमिंग आप लोग देख लो, जो इस पॉकेट की टाइमिंग है वो हमने यहाँ पे रखी हुई है ये, और मैग्नेट की टी
ये टी लिखी हुई है, इसके जस्ट सामने रखी हुई ये और ये इसके जस्ट सामने रख दिया, टाइमिंग मिल गई। तो टाइमिंग मिलाना बहुत ज़रूरी है। अगर हम टाइमिंग नहीं मिलाते तो फिर इंजन में प्रॉब्लम हो जाएगी, या तो बाइक स्टार्ट नहीं होगी और स्टार्ट होगी तो वाल बैंड हो जाएंगे, तो प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ जाएगी। अभी इसका जो है स्प्रिंग और क्या बोलते हैं पुश रॉड, ये दोनों लगा लेते हैं चैन को टाइट करने के लिए। पुश रॉड जो होता है चैन को टाइट करता है, तो चैन ये रहा पुश रॉड, नया इसमें लगा रहे हैं, नया रॉड है और ये पुराना वाला है, तो दोनों सेम है। पुश रॉड में प्रॉब्लम क्या हुई है, जो इसकी रबर ये वाली है, ये रबर मैं निकाल रहा था तो जो दूसरी रबर थी जो अंदर की थी वो अंदर टूट के अंदर ही गिर गई। अब मैं उसे निकाल रहा हूँ तो वो रबर निकल ही नहीं रही है, तो इस वजह से पुश रॉड नया चेंज हो रहा है। तो चलो लगाते हैं। में स्प्रिंग लगा के बोल्ट को टाइट कर दिया, पीछे दबा के चेक कर लेते हैं तो सही है, काम कर रहा है प्रॉपर, इसी तरीके से काम करना चाहिए। बाकी सारा कुछ जो है यहाँ का हमने कंप्लीट कर दिया है, टाइमिंग भी मिला दिया, इस पॉकेट गरारी जो भी था कंप्लीट कर दिया है। अभी ब्लॉक वाला बोल्ट टाइट करना बाकी है, वो हम बाद में टाइट कर लेंगे। जो बड़ा वाला रोलर है उसका जो बोल्ट 10 नंबर का वो बचा है, उसे मैं बाद में टाइट कर लूँगा। अब इसकी जो प्लेट है, प्लेट लगाते हैं, ओरिंग वगैरह लगा के प्लेट को कंप्लीट करते हैं। अब इसका जो मैग्नेट वन वे ये सारा लगाते हैं, प्लेट को दोनों स्क्रू लगा के टाइट कर दिए। ये चैन है सेल्फ वाली और इसकी एक गरारी होगी, गरारी ले लेते हैं, ये रही। और इसके जो दो पैड मैं बोल रहा था, ये देखो नए पैड मैं इसमें लगा रहा हूँ। जो पुराने वाले पैड थे वो बिल्कुल ख़त्म हो चुके थे, बिल्कुल ख़राब हो चुके थे। दोनों पैड लगा देना। अब इसके बाद जो चैन की एक गरारी रहती है सेल्फ वाली, ये रही, तो इसको चैन में फंसाना है। वन वे गियर में हमने फंसाई दिए चैन को, बस इसको अब मैग्नेट को और इसको दोनों को मिला के लगाना है, ये बैठा देना। ये देखो क्रैंक में जो एक छोटी सी वो होती है, क्या बोलते हैं उसे, उसी में मैग्नेट को बिठाना है, मैग्नेट बैठ जाएगा। ऊपर की गरारी साथ में बिठा देना, बाद में नहीं बैठेगी। अब इसका जो बोल्ट है सेम जैसे हमने खोला था उसी तरीके से टाइट कर लेना है। मैग्नेट का बोल्ट मैंने टाइट कर दिया। एक वन वे की जो छोटी सी पट्टी लगती है 8 नंबर की, वो मैं लगा रहा हूँ, और एक ऊपर लॉक लगेगा, वो लॉक लगा देंगे। अभी ये बोल्ट इस पॉकेट वाले टाइट करना बाकी है, तो इसमें पाना फंसाएंगे मैग्नेट में, ये पाना फंसाया और बोल्ट को अब टाइट कर लेंगे, बिल्कुल आराम से फुल टाइट कर लेंगे, और ज़्यादा ताकत से मत टाइट करना वरना बोल्ट टूट जाएगा। चलो ये हो गया, इस पॉकेट टाइट हो गया, पाना निकाल लेते हैं और इसकी टाइमिंग एक बार देख लेते हैं, सही है। अब जो है लॉक बचा हुआ है, जो ऊपर वाला गियर हमने लगाया था उसका लॉक बचा हुआ है, तो लॉक लगाना है। लॉक लगा देते हैं, कवर लगा देते हैं, और जो इसका कॉइल प्लेट वगैरह लगा के कंप्लीट करके साउंड सुनाते हैं आप लोगों को। अभी मैंने बाइक को कंप्लीट कर दिया है, सारा कुछ फिटिंग कर दिया, वायरिंग वगैरह कॉइल प्लेट की लगा दी है। ये बोल्ट को भी फुल टाइट कर दिया, चेक कर लेना एक बार। ये बोल्ट टाइट कर लिया, इसके सामने के टाइट कर लिया, प्लेट लगा दिया। अब बाइक को स्टार्ट करते हैं, दोनों साउंड आप लोगों को सुनाते हैं। दोनों साउंड आप लोगों ने सुन लिया। पहले बहुत ज़्यादा साउंड था और अब देखो बिल्कुल साइलेंट हो गई, बिल्कुल मक्खन। साउंड तो यार वाकई बिल्कुल मक्खन हुआ है। इतना सारा सामान हमने चेंज किया इसमें, ये पट्टी तो टूटी गई थी, इसकी वजह से प्रॉब्लम ज़्यादा हो गई थी। बाकी ये बुश है और ये पैड, रोलर, टाइमिंग चैन वगैरह, इतना काम हमने इसमें किया है, और जो साउंड है एक नंबर निकल के आया है।
तो चलो काम तो हमने कंप्लीट कर दिया, दे देते हैं कस्टमर को बाइक। ये वीडियो को करते हैं एंड। वीडियो अच्छी लगी तो आप लोग मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना। अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर देना। और मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, सब्सक्राइब कर लेना।